दोस्तों लाखों पेंशन भोगियों को मिलेगी बढ़ी हुई पेंशन। जी हाँ दोस्तों, एक बड़ी ही अच्छी और रात वाली खबर हमारे लाखों पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स को लिए। दोस्तों कौन से पेंशन भोगियों को एक बड़ी हुई पेंशन मिलेगी, क्यों मिलेगी, इसकी पूरी जानकारी आपको वीडियो में आगे दी जाएगी। वीडियो पूरा देखें दोस्तों। जैसे कि यहाँ पेपर देख सकते हैं, ये श्रम और रोजगार मंत्रालय की तरफ से आज 1 जून 2020 को जारी की गई एक प्रेस विज्ञप्ति है और इसमें कहा गया कि EPFO पेंशन भोगियों को बढ़ी हुई पेंशन मिलेगी। यानी कि जो EPS95 के पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स हैं उन्हें इस महीने से ही बढ़ी हुई पेंशन का भुगतान यहाँ पर किया जाएगा। तो EPFO द्वारा पेंशन के परिवर्तित मूल्य की बहाली के लिए पेंशन की मद में 868 करोड़ रुपए और साथ में 105 करोड़ रुपए बकाया यहाँ पर जारी किए गए हैं। तो और केंद्रीय न्यासी बोर्ड EPFO की सिफारिश के आधार पर सरकार ने श्रमिकों द्वारा लंबे समय से की जा रही मांगों में से एक मांग को स्वीकार कर लिया है, जिससे उन्हें 15 वर्ष के बाद पेंशन के परिवर्तित मूल्य को बहाल करने की अनुमति प्रदान की जा सके। इससे पहले परिवर्तित पेंशन को बहाल करने का कोई प्रावधान नहीं था और पेंशन भोगियों को आजीवन कम पेंशन मिल रही थी। तो EPS95 के अंतर्गत पेंशनरों के हितों को ध्यान में रखते हुए केंद्र सरकार की तरफ से लिया गया यह एक ऐतिहासिक कदम है और इस फैसले के अनुसार मई 2020 के लिए पेंशन भुगतान की राशि में परिवर्तन किया गया है, जिससे पेंशन भोगियों के बैंक खाते में समय पर उनके पेंशन का भुगतान सुनिश्चित किया जा सके। तो यहाँ पर इस महीने से ही यानी मई महीने की पेंशन भी बढ़ी हुई मिलेगी और आगे आने वाले समय में भी हर महीने बढ़ी हुई पेंशन का भुगतान ही लाखों पेंशन भोगियों को किया जाएगा। तो केंद्र सरकार की तरफ उठाया गया एक बेहद महत्वपूर्ण कदम कि अब यहाँ पर लाखों पेंशनर्स और फैमिली पेंशनर्स को बढ़ी हुई पेंशन का भुगतान किया जाएगा। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जानकारी को कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। वीडियो को लाइक करें, शेयर करना ना भूलें, जिससे आपके दोस्त भी इस बड़ी अपडेट के बारे में जान सकें और बने रहें आप हमारे YouTube चैनल के साथ ऐसी ही लेटेस्ट ऑथेंटिक अपडेट्स को सबसे पहले जानने के लिए।